एक घने जंगल में एक शरारती बंदर रहता था। सुबह के वक्त वो एक बड़े दरख्त पर चढ़ गया, जहां पीले पहले पक्के हुए केले लगे थे। बंदर ने खुशी से एक केला तोड़ा और फौरन खाने लगा। हर नवाले के साथ वो हंसता, छलांगे मारता और अपनी दम हिलाकर खुशी का इजहार करता। दूसरे जानवर हैरान होकर उसे देखते रहे कि कितना मजे से बंदर कले खा रहा है। सूरज की किरणें और हरियाली उस मंजर को और भी खूबसूरत बना रही थीं।